हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। आपका स्वागत है रेवापित आदित्य चैनल में। तो क्या आपके पास बुलेट है, मीटियोर है या फिर क्लासिक 350 है? अगर आप उसके लिए डॉल्फिन एग्जॉस्ट ढूंढ रहे हो तो आज की वीडियो पूरी डॉल्फिन एग्जॉस्ट के ऊपर है, जिसको कि मैंने अपने मीटियोर के ऊपर इंस्टॉल करवाया। तो आज इसके बारे में पूरा डिटेलिंग दूंगा, इसका थंब कैसा है और फ्लाई बाय कैसे, वो सब आपको सुनाऊंगा। तो बने रही इस वीडियो। तो आपको मैं इस गाड़ी का थंब सुनाता हूँ। ये है अपनी मीटियोर 350 और कैटालिटिक कन्वर्टर एज इट इज़ लगा हुआ। और ये है अपना ग्लोब का डॉल्फिन प्रीमियम साइलेंसर, जो कुछ इस तरीके का लुक आ रहा है इस पर, जैसे कि आप देख सकते हैं। अगर साइड से भी गाड़ी को दिखाऊं, लुक तो बहुत अच्छी आ रही है और एग्जॉस्ट तो बढ़िया है ही। तो चलिए अब इसको आपका फ्लाई बाय सुनाता हूँ। तो चलिए आप गाड़ी का हम फ्लाई बाय देखते हैं। चलिए और एक बार सुन लेते हैं। तो आप अपनी रॉयल एनफील्ड के बाइक्स के लिए, जो कि BS6 है, जिसमें कि J सीरीज इंजन है और कैटालिटिक कन्वर्टर इंस्टॉल किया गया, उसके लिए अगर आपको एग्जॉस्ट देख रहे हो, ये बहुत बढ़िया एग्जॉस्ट, इसका थंब भी बढ़िया, उसकी लाउडनेस भी ज़्यादा है। और लाउडनेस से ज़्यादा मैं बोलूँगा इसका बेस बहुत ज़्यादा है, जो कि डॉल्फिन है तो वो तो रहने ही वाला है। तो आप थंब भी देख सकते हो, थंब भी बहुत बढ़िया और बेस इसका बहुत ज़्यादा है, तो आपको चलाने में भी बहुत मज़ा आएगा। बिल्कुल मेरे को बहुत अच्छा लगा ये एग्जॉस्ट। और मेरे पास जो है वो ग्लोब कंपनी का है और ये एग्जॉस्ट में तकरीबन 4-5 महीने से तो मैं इस्तेमाल कर ही रहा हूँ। मेरे को मज़ा भी आ रहा है। तो अगर आप जाना चाहते हैं तो इस एग्जॉस्ट पे भी जा सकते हैं। इसके पहले भी मैंने इंदौरी एग्जॉस्ट की वीडियो बना रखी है, तो आई बटन में वो भी आ रहा होगा, उसको भी चैनल पे चेकआउट कर लेना। साथ ही साथ ये एग्जॉस्ट का रिव्यू भी आज मैंने कर दिया, जो कि बहुत अच्छा है। माइलेज में शायद 1-2 किलोमीटर का ड्रॉप आ सकता है और एग्जॉस्ट भी अच्छा है और हम भी बहुत अच्छी है। तो अभी मैं आपको इसके सिनेमैटिक का जो डॉल्फिन एग्जॉस्ट का वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अगर ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हो तो कमेंट कर देना और साइलेंसर कैसा लगा उसका भी कमेंट कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू सो मच।